दोस्तों, ये सैटर्न कंपनी का 5.1 और 6.1 जो बोलते हैं वो कार्ड है, जो मेरे पास 6-7 महीने पहले मैंने ख़रीदा था अमेज़ॉन से। तो मैंने सोचा आज उसका वायरिंग करते हैं। कुछ भी किया हुआ नहीं है, ऐसे ही बॉक्स में पड़ा था। मैंने भूल गया था कि कब ख़रीदा था, तो आज सोचा कि चलो उसका वायरिंग करते हैं और उसका वीडियो बनाते हैं। तो मैं पूरा खोल के देख लेता हूँ कैसा है। तो दोस्तों, अभी उसको मैंने पूरा खोल दिया है। तो बहुत सारे वीडियो है ऐसे यूट्यूब पर, तो मुझे सिर्फ वायरिंग करना है। तो वायरिंग करके उस पर मैं स्पीकर लगा के उसका साउंड टेस्ट करूँगा कैसा है। कंपनी तो अच्छा है, सैटर्न कंपनी मुझे पसंद है। तो उसका मैं वायरिंग करके बाकी का वीडियो बनाऊंगा। और उसके अंदर 3300 mAh 25 वाट के कैपेसिटर लगाए हुए हैं, वो अच्छे हैं। और मैं वायरिंग करूंगा। ये मुझे 675 रुपये में 675 रुपीज़ में मैंने अमेज़ॉन से परचेज़ किया था। यहाँ 12 वाट का पावर सप्लाई लगता है, 5 एम्पियर का। मैं लगा के ट्राई करूँगा। और मेरे पास स्पीकर तो है, सारे स्पीकर अच्छी तरह से उसका साउंड टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा और अच्छा सॉन्ग लगा के भी आपको दिखाऊंगा। हेलो दोस्तों, ये मेरे पास सर्टन कंपनी का ये मॉडल वाला 5.1 और 6.1 आप जो भी कहो, ये मॉडल वाला है, ऐसे पिन वाला। अगर आपके पास है ये नंबर वाला, एग्जैक्टली ये नंबर वाला जिसका मैं आपको दिखा रहा हूँ, अगर कोई दूसरा है तो मुझे पता नहीं उसका वायरिंग कैसे करना है। मैंने बहुत यूट्यूब पर सर्च करके उसका पूरा वायरिंग मैंने उसको ढूंढ निकाला है। तो मैं आपको ये दिखा देता हूँ, पहले देख लीजिए। ये सारे ब्लैक मार्क मैंने यहाँ लगाए हैं। जो ये ब्लैक मार्क है वो ग्राउंड है, दूसरा ब्लैक मार्क यहाँ पर है वो ग्राउंड है, इसमें ब्लैक मार्क मिडल में है वो ग्राउंड है। और इस सब ऊपर में मैंने ब्लैक मार्क लगाया है यहाँ पर, ये वाला ये ग्राउंड है। और यहाँ तो कुछ करने का नहीं होता। और 5 वोल्ट का देते हैं, यहाँ ये ग्राउंड है, माइनस है। मैंने पहले से मार्क कर दिया उसका। अभी पहले से मैं आपको दिखाता हूँ। ये सब ऊपर का वॉल्यूम कंट्रोलर है, जिसमें कुछ करने का नहीं है। ऐसे 3 वायर सीधे पकड़ना है और यहाँ से, और जैसे आते हैं वैसे ही ऐसे वॉल्यूम को ऐसे पकड़ के सीधा लगा देना है। रेड यहाँ रेड जहाँ दिखाया वहाँ रेड यहाँ लगा देना है, ब्राउन मिडल में लगा देना है और ब्लैक लास्ट में लगा देना है। सिर्फ ऐसा ही डायरेक्ट कर देना है और इसमें कुछ करने का नहीं है। और मैंने 47 के का ये पोटेंशियोमीटर लिया है। दूसरा ये वॉल्यूम कंट्रोल का है, तो जिसमें मैंने ये इसके अंदर से ब्लैक आता है, एक ब्राउन आता है और रेड आता है। तो उसका जो ब्राउन है, ये ब्राउन मैंने जो बीच में जो ब्लैक कलर का मार्क किया वो ब्राउन है, वो उसका ग्राउंड है। तो आपको ऐसे वॉल्यूम पर 2 पिन ऐसे जॉइंट करके उसमें लगा देना है। ये उसका ग्राउंड है, माइनस है। और बाकी का ये ब्लैक और रेड है और लेफ्ट और राइट है। तो उसको ये मिडल के पिन में आमने सामने लगा देना है। ऐसे देख लो, आमने सामने मैंने लगाया, ऐसे लगा देना है, बस वो छोड़ देना है उसके बाद। और बाकी जो आप हेडफोन जैक लेते हैं और कुछ भी लेते हैं, ब्लूटूथ पैनल कुछ भी लेते हैं, उसको जो पहली पिन है यहाँ पर, यहाँ लगाया है, पहली पिन में यहाँ पर लगा देना है।
एक लेफ्ट बीच की पिन में लगा है ऐसा ही, एक यहाँ लेफ्ट और यहाँ राइट, और उसका ग्राउंड यहाँ सेट कर देना है। तो बिल्कुल सिंपल है, कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। जो बोर्ड में से वायर आते हैं उसमें से ग्राउंड मैंने यहाँ लगा दिया है, और रेड और ब्लैक है वो आमने सामने लगा दिया, लेफ्ट और राइट। और जो हेडफोन जैक का और सेलफोन का जो वायर आप कनेक्शन इनपुट देना चाहते हैं, ये पहली पिन में यहाँ मैंने ये दो लगा दिए हैं, आप देख सकते हैं। तो उसका ख़त्म हो गया। अभी सब वूफर का है, ये मैंने लेफ्ट, ये मैंने प्लस और माइनस लगाया है। तो यहाँ ऐसे पिन लगा के जो ब्राउन कलर का वायर है माइनस है, और काले रंग का वायर है ये प्लस है, ये यहाँ ऐसे लगा देना है। फिर बहुत प्रॉब्लम तो मुझे ये ढूंढने में हुआ कि स्पीकर का वायर कैसे लगाना है। तो स्पीकर के वायर में यहाँ है जो केसरी कलर ऑरेंज कलर का वायर है वो ग्राउंड है, वो ग्राउंड यहाँ लगा देना है। मैंने यहाँ माइनस देखो ये लगा दिया ग्राउंड, दो स्पीकर के बीच में ये ग्राउंड लगा दिया। और यहाँ भी उससे वाइट कलर का वायर लेके मैंने यहाँ भी ग्राउंड लगा दिया, आप देखते हैं ग्राउंड, ये ग्राउंड यहाँ लगा दिया। तो ये पूरा 3 स्पीकर का कनेक्शन हो गया। बाकी के ये 3 बचे वायर रेड, ब्राउन और ब्लैक, ये एक स्पीकर को यहाँ दे दिया, दूसरे स्पीकर को यहाँ दे दिया, और तीसरे स्पीकर को यहाँ दे दिया। ये साइड में थोड़ा उल्टा है, इस साइड में ऑरेंज कलर का है वो ग्राउंड है, यहाँ जो ब्लैक कलर का वायर है वो ग्राउंड है, ये याद रखना है। यहाँ ये ग्राउंड नहीं है, यहाँ ग्राउंड है ऑरेंज कलर का, यहाँ ऑरेंज कलर का ग्राउंड नहीं है, यहाँ ब्लैक कलर का है वो ग्राउंड है। मैंने मार्क कर दिया है, और यहाँ भी मैंने मार्क कर दिया है जो आप देख सकते हैं। तो यहाँ से जो ब्लैक कलर का वायर है वो मैंने यहाँ जॉइंट कर दिया है 2 स्पीकर के ग्राउंड के बीच में। और यहाँ रेड एक स्पीकर के लिए, ऑरेंज एक स्पीकर के लिए, और वहाँ से वाइट लेकर मैंने यहाँ माइनस में लगा दिया है, और ब्राउन है उसको प्लस में लगा दिया है। बस ऐसा वायरिंग है उसका। क्योंकि स्पीकर का वायर मैंने बहुत सारे वीडियो देखे वो उल्टा उल्टा दिखाते हैं, बोलते हैं कि रेड और ऑरेंज, और ये एक स्पीकर ये दूसरा स्पीकर, एक स्पीकर ये दूसरा स्पीकर, ऐसा होता है। लेकिन ऐसा नहीं करना, पूरा बोर्ड जल जाएगा ऐसे करने से। तो मैंने पूरा आपको समझा दिया, जो लगता है आपको समझ में आ गया होगा। और जितना ये मैंने ब्लैक मार्क किया है जहाँ पर, वो सारा माइनस है, देखो ये सारा माइनस है। इससे आपको इजी पता चल जाएगा, जितना ब्लैक मार्क किया है वो सारा माइनस है। तो अभी मैं उसका साउंड टेस्ट करूँगा और देखूँगा ये कैसे होता है। और मैंने ये 3 स्पीकर और ये 3 स्पीकर और ये सब वूफर ऐसे लगाया है, देखना है कैसे होता है। हाय दोस्तों, ये मैंने पूरा सेटअप कर दिया है। इसके अंदर जो आईसी लगाया हुआ है वो आईसी पाँचों की 2050 वाली लगाई है, 2030 वाली नहीं है। पाँचों आईसी 2050 वाली है, ये मैंने चेक कर लिया। और ये पूरा सेटअप मैंने कर दिया है। इसमें ये जो वाइट कलर के स्पीकर ये दिखता है और दूसरा ये दिखता है, वो सेंटर स्पीकर है। और ये 4 उसके सराउंड स्पीकर है, जो फ्रंट स्पीकर बोलते हैं, रियर स्पीकर बोलते हैं जो है, लेकिन 6 साथ में बजते हैं। और उसमें मैंने ये 3 एम्पियर का 12012 का ट्रांसफार्मर लगाया है। बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है। और उसमें ये फ्रेडो का पीपी सब वूफर लगाया है मैंने। तो ये सारों का सारा साथ में चलेगा, और उसका मैं साउंड टेस्ट करके भी आपको सुना रहा हूँ। तो अभी मुझे बताना ये साउंड आपको कैसा लगा। मैं ये म्यूज़िक ऑन करने जा रहा हूँ।
दोस्तों अभी मैं ये दूसरा एक सॉन्ग लगाने जा रहा हूँ। अभी विंडो मैंने खोल दिया है तो गर्म नहीं होता इतना ज़्यादा। तो अभी मैं दूसरा सॉन्ग लगाता हूँ, कैसा लगे मुझे बताना। तो दोस्तों आपने ये सुन लिया, गरम भी ज़्यादा नहीं हुआ इस टाइम, तो बहुत अच्छा बजता है। थिएटर साउंड के जैसा ही बजता है, जैसे थिएटर में बजता है ऐसा बजता है। और सब ऊपर भी बहुत अच्छा काम कर रहा है। और 6 के 6 स्पीकर भी सारे बजते हैं उसके ऊपर। अगर कैबिनेट में फिट करके लगा देंगे तो पूरा थिएटर जैसा साउंड बन जाएगा। तो अभी मैं उसको एक कोई मूवी का क्लिप लगा के देखता हूँ कैसा साउंड आता है, फिर पता चलेगा। तो दोस्तों ये मूवी का प्रीव्यू मैं लगाने जा रहा हूँ, देखते हैं कैसा साउंड करता है मूवी के अंदर, तो सब पता चलेगा कि ये कैसा वर्क करता है। चलो अभी उसका साउंड ऑन करता हूँ मैं। This one is undoubtedly the cheapest, but also the most thrilling. Heads up, coming through. Look out! Marauders. Natives. Ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for. The backside of water. It's the eighth wonder of the world. Buongiorno, Frankenrock! Listen, Nina, please don't call me that. I'm going to keep your engine. I got the money. Then you get it back. But that costs me money. Shadow. What do you want? You're coming with us, kid.